नाजरीन, सैलाब की तबाहकारियां अपनी इंतहा को पहुंच चुकी हैं। ये मनाजर देख के दिल खून के आंसू रोता है। गलियां और बाजार समंदर का मंजर पेश कर रहे हैं। दुकानदारों की मेहनत मजदूरी से कमाए गए ख्वाब चंद लम्हों में बर्बाद हो गए। करोड़ों का नुकसान हो गया। गलियों में पानी का तूफान तेजी से बह रहा है। मकानात एक एक करके गिरने लगे हैं। लोगों की उम्रें भर की जमा पूंजी चंद लम्हों में मिट्टी का ढेर बन गई। वो घर जहां खुशियां कभी चिराग जलते थे, आज पानी में डूब कर उजड़ गए। नाजरीन, ये मंजर और भी दिल दहला देने वाला है। एक पोल्ट्री फार्म पानी की लपेट में आ गया। बेजुबान परिंदे, वो मासूम मुर्गियां जिंदगी की अलामत थीं, आज पानी में तैरती दिखाई दे रही हैं। ना निकलने का कोई रास्ता है, ना बचने की कोई उम्मीद। ये मंजर इंसानियत के ज़मीर को झंझोड़ देने के लिए काफ़ी है। नाजरीन, ये सिर्फ पानी नहीं है, ये लोगों की मेहनत, रोज़गार, ख्वाब और बस्तियां सब अपने साथ ले गया। आज एक ही सवाल हर ज़बान पर है, आखिर कब तक हमारे लोग यूं ही सैलाब के रहमो करम पर रहेंगे? कब तक ये दुखी दिल यूं ही तड़पते रहेंगे? नाजरीन, आपसे छोटी सी गुजारिश है कि आपने मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपनी राय का इज़हार करना है। शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।